Once upon a time, there was a very big temple in a kingdom. एक बार की बात है, एक राज्य में बहुत बड़ा मंदिर था. There were many beggars sitting outside that temple. उस मंदिर के बाहर बहुत सारे भिखारी बैठे हुए थे. Both the king and queen of that kingdom used to come to the temple to have darshana of the Lord. उस राज्य के राजा और रानी दोनों मंदिर में भगवान के दर्शन के लिए आते थे. Both the king and the queen, after prayers, used to feed food to the beggars sitting outside every day. दोनों राजा और रानी प्रार्थना के बाद बाहर बैठे भिखारियों को रोज भोजन खिलाते थे. The king was very devout, that is why he used to listen to the inner voice of the people many times. राजा बड़ा ही भक्ति वाला था, इसलिए वो कई बार लोगों की मन की आवाज सुन लेता था. One day, both the king and queen were sitting outside the temple, feeding beggars. एक दिन की बात है जब दोनों राजा और रानी मंदिर के बाहर बैठे भिखारियों को भोजन करा रहे थे. Among them, a beggar thought to himself that the king and queen feed us beggars every day. उसमें से एक भिखारी ने अपने मन में सोचा कि राजा और रानी रोज हम जैसे भिखारियों को भोजन कराते हैं. If only the king and queen could also give some gold coins along with this meal. काश इस भोजन के साथ राजा और रानी कुछ सोने की मोहरे भी दे दें. Then even us beggars would be better off. तो हम जैसे भिखारियों का थोड़ा भला भी हो जाएगा. The king had understood the beggar's thoughts. राजा ने उस भिखारी के मन की सोच को जान लिया था. That night, when the king was sleeping, he remembered the beggar's thoughts and began to think why not fulfill the beggar's wish. राजा उस दिन रात को जब सो रहा था तो उसे उस भिखारी के मन की सोच का ख्याल आया और सोचने लगा कि क्यों न उस भिखारी की मन की इच्छा पूरी की जाए. द किंग केम अप विद अ प्लान दैट टुमारो वी विल गिव द बेगर्स राइस पुडिंग एंड पूरीज इंस्टेड ऑफ फूड. राजा को एक तरकीब सूझी कि कल हम भिखारियों को भोजन की जगह खीर और पूरी देंगे. एंड इन दैट राइस पुडिंग We will also place gold coins for the beggar. और उसी खीर में उस भिखारी के लिए सोने की मोहरे भी डाल देंगे. With this, the beggar's stomach will be full and his wish will also be fulfilled upon seeing the gold coins. इसी के साथ उस भिखारी का पेट भी भर जाएगा और उसकी मन की इच्छा भी पूरी हो जाएगी सोने की मोहरे देखकर. The king went to sleep thinking about everything. राजा यह सारा कुछ सोचकर सो गए थे. That very night, while the king was sleeping deeply, God appeared in his dream and said, "O king, the gold coins you plan to give to the beggar will never be fulfilled." उसी रात जब राजा गहरी नींद में सो रहे थे तभी उनके सपने में ईश्वर ने दर्शन दिए और बोले, "हे राजन, कल तुमने जो उस भिखारी को सोने की मोहरे देना का सोचा है वो कभी पूरा नहीं होगी." So the king became worried and humbly asked God, "Will I die today?" तो राजा ने परेशान हो गए और ईश्वर से नम्रतापूर्वक पूछा कि हे ईश्वर, मेरी आज ही मृत्यु हो जाएगी क्या? God replied, "No, king, your life is very long." तो ईश्वर बोले, "हे राजन, तुम्हारी आयु बहुत लंबी है." The king asked again, "Then what else is the reason?" राजा ने फिर से नम्रतापूर्वक पूछा कि हे ईश्वर, फिर और क्या कारण है? At that, God said, "The beggar's fate does not include gold coins." तब ईश्वर बोले कि भिखारी की किस्मत में सोने की मोहरे नहीं है. Saying this, God disappeared from the king's dream. यह कहकर ईश्वर राजा के सपने से चले गए. The next morning, when the king and queen went to the temple for darshan, The king saw that beggar and thought that today this beggar's wish would be fulfilled. अगले दिन सुबह जब राजा और रानी मंदिर गए दर्शन के लिए तो राजा ने उस भिखारी को देखा और सोचने लगे, आज इस भिखारी की मन की इच्छा पूरी हो जाएगी. And sure enough, as soon as the king and queen came out of the temple after darshan, they gave rice pudding and puris to all the beggars. बस फिर क्या था, जैसे ही राजा और उनकी रानी मंदिर में दर्शन के बाद बाहर आए और सभी भिखारियों को खीर और पूड़ियां दी गई.
The king personally filled a bowl with rice pudding for that beggar, which had many gold coins in it. राजा ने अपने हाथों से उस भिखारी को खीर से भरा कटोरा दिया जिसमें बहुत सारी सोने की मोहरे थी. Afterwards, the king and queen set off towards their palace. उसके बाद राजा और उनकी रानी अपने महल की तरफ रवाना हो गए. But the king still had a doubt in his mind about what God had said. Was it a lie or should he forget it as a dream? मगर राजा के मन अभी भी एक आशंका थी जो ईश्वर ने बोला क्या वो झूठ था या मैं इसको एक सपना समझ के भूल जाऊं. Anyway, the day passed and night came and the king had fallen asleep in his chamber. खैर दिन बिता रात हुई और राजा अपने कक्ष में सो चुके थे. In his dream, God appeared to the king again and said, "O king, the beggar's fate does not include gold coins." राजा को सपने में ईश्वर ने फिर से दर्शन दिए और बोले हे राजन उस भिखारी की किस्मत में सोने की मोहरे नहीं है. With these words, God disappeared from the king's dream once again. ये कहकर ईश्वर फिर से राजा के सपने से चले गए. The next morning, when the king woke up, he felt doubt again in his mind, how could this be possible? अगले दिन सुबह जब राजा उठे तो उनके मन में फिर से आशंका हुई कि यह कैसे हो सकता है. I had personally given that beggar a bowl filled with rice pudding and had placed gold coins in it with my own hands. मैंने तो उस भिखारी को खुद अपने हाथों से खीर से भरा कटोरा दिया था और खुद अपने हाथों से उसमें सोने की मोहरे डाली थी. Just like every morning, when the king and queen came out of the temple and started feeding all the beggars, the king approached a beggar and asked. उसी सुबह रोज की तरह राजा और उनकी रानी जब मंदिर से बाहर आए और सब भिखारियों को भोजन कराने लगे तो राजा उस भिखारी के पास गए और हे फ्रेंड हाउ डिड यू लाइक द खीर आई गेव यू यस्टरडे. हे सजन तुम्हें कल खीर कैसी लगी. द बेगर रिप्लाइड विद अ स्माइल योर मैजेस्टी द खीर यू गेव यस्टरडे वॉज वेरी डिलिशियस एंड आई एंजॉयड इट थॉरली. बट तो उस भिखारी ने हंसते हुए जवाब दिया है महाराज कल आपने जो खीर दी थी बहुत स्वादिष्ट थी और मैंने खूब मजे से खाई. पर व्हेन द किंग हर्ड द बट फ्रॉम द बेगर्स माउथ ही आस्ट बट व्हाट. जब राजा ने भिखारी के मुंह से पर सुना तो बोले पर क्या. द बेगर सेड योर मैजेस्टी द क्वांटिटी ऑफ खीर वॉज टू मच फॉर मी टू फिनिश so I shared the remaining kheer with my fellow beggar. तो भिखारी बोला है महाराज खीर की मात्रा बहुत अधिक थी जिससे मैं सारी खीर नहीं खा पाया और बाकी बची खीर मैंने अपने साथ वाले भिखारी को दे दी. so the king asked where is your companion beggar. तो राजा ने पूछा वो तुम्हारा साथ वाला साथी भिखारी कहाँ है. and the beggar replied oh king He hasn't come today and was saying that maybe he will never come here again. तो वो भिखारी बोला है महाराज वो आज नहीं आया है और कह रहा था शायद वो अब कभी यहाँ नहीं आएगा. The king began to smile inwardly and thought, "Oh God, your play is boundless." राजा मन ही मन मुस्कराने लगे और सोचने लगे हे ईश्वर तेरी लीला अपरंपार है. Even the object that came into the beggar's hands could not belong to him. उस भिखारी के हाथ आई वस्तु भी उसकी ना हो सकी. So, dear children and parents, how do you appreciate our video? Please leave your comments in the comment box. Please remember to like and subscribe to our channel, Knowledge Veto. Thank you and goodbye. And we will return soon with our